मेरा रूममेट था प्रॉपर कोडर लाइक कंप्यूटर कोडर. तो आई हैड नो आइडिया व्हाटसोएवर ऑफ कोडिंग. दूर दूर तक लाइफ में आज तक HTML भी नहीं पढ़ी थी. कोई सा भी लाइक किसी को बनाना है WebD का प्रोजेक्ट तो छाप रहा है यूट्यूब से. या तो तुम सेकेंड ईयर में इंटर्नशिप अपना पा लो, नहीं पा सकते तुम्हारा रेज्यूमे खाली रहेगा. इट वाज काइंड ऑफ अ गेम कि सब जैसे सपोज क्लैश ऑफ क्लैंस खेल रहे हैं या फिर लाइक कॉल ऑफ ड्यूटी खेल रहे हैं, सब खेल रहे हैं तो हम भी खेलते हैं, मजा आता है. अभी कंपटीशन दिख नहीं रहा बट उस समय दिखेगा, एकदम से दिखेगा और फिर आएगी घबराहट. इट कम्स इन वेरी इजीली, वेरी वेरी इजीली. यार आ रही है न्यूज हेडिंग्स आ रही हैं, जॉब नहीं लग रही हैं. Sir, despite your eventual success as a winner of Hack 36, everyone starts somewhere. Can you take us back to your first hackathon experience? What motivated you to participate, and what were some of the key lessons you learned from that initiative? And Okay. Yeah, like on paper again, Hack 36 looks awesome, but it starts off with one basic doubt. Again, coming on back to the first year itself. In first year when I came off, I had no idea. But right now I see that many people, again, even in 12th and 11th, सबको आइडिया होता है कि कोडिंग क्या होती है, क्या होता है डेव एंड ऑल दैट स्टफ. बट व्हेन आई केम ऑन फ्रॉम माय स्कूल टाइम, बस हमें जे पता था, मैथ्स एंड ऑल दैट स्टफ, वो सब दिया आ गए. बट पोस्ट दैट वी डिडंट नो एनीथिंग. वो तो इट वॉज गुड बिकॉज ऑफ माई रूममेट. आई गॉट टू नो कि अच्छा ठीक है भाई, कोडिंग वोडिंग होती है, इससे कुछ होता है. देयर इज नथिंग लाइक कि तुम बाकी कुछ कर लोगे. देयर इज ओनली थिंग फॉर फ्रेशर्स स्पेशली, as like for everyone in this field of software engineering, even if the branch is mechanical or any of the branch, EC, civil, everyone comes down to either, again, for the core branches they go and try for the civil services, but for most of them we come down to any job in software engineering. उसके सबसे ज़्यादा important थी coding. I had no idea, like not even a single bit idea about क्या होता है, कैसे होती है जॉब, कैसे लगती है, कुछ ही नहीं पता था. वो तो बढ़िया है कि माई रूममेट वॉज देयर एंड ही हैज कॉन्टैक्ट विद सीनियर्स. तो जो हमारे टाइम के सीनियर्स थे उनके साथ में उसका कॉन्टैक्ट था, मेरा नहीं था. दैट वाज द वर्स्ट पार्ट. बट उसका कॉन्टैक्ट था तो वो आराम से जानता रहता था कि हाँ क्या चल रहा है एंड ऑल दैट स्टफ. एंड आई यूज्ड टू लाइक आई यूज्ड टू सी कि भाई वो कर रहा है, यार मैं नहीं कर रहा. तो आई यूज्ड टू जस्ट गो टू हिम एंड लाइक जो करता था आई जस्ट यूज्ड टू कॉपी हिम. एंड देन हमारे आसपास ही दे यूज्ड टू अदर फोक्स लाइक वो भी करते सब कोडिंग. तो इट वाज जस्ट लाइक कि ठीक है भाई करते हैं, सब कर रहे हैं, तो इट वाज काइंड ऑफ अ गेम कि सब जैसे सपोज क्लैश ऑफ क्लैंस खेल रहे हैं या फिर लाइक कॉल ऑफ ड्यूटी खेल रहे हैं, सब खेल रहे हैं तो हम भी खेलते हैं, मजा आता है. तो उस समय तो मजा में शुरू हुआ. बट देन केम वीकेंड ऑफ कोड. अब साफ सी बात है, दूर दूर तक लाइफ में आज तक HTML भी नहीं पढ़ी थी. बिकॉज अगेन आई टोल्ड यू कि आई हैड नो आइडिया. इन माई क्लास 12th आई हैड फिजिकल. So I had no idea whatsoever of coding. Whatsoever, I'm saying. Again, whatsoever, that's the word. So HTML भी पता था कि कुछ होती है, but I had no idea whatsoever कि क्या होती, कैसे करते हैं. But फिर like हमारे टाइम के सीनियर्स ने कहा आ जाओ देख लेना, हो तो देख लेना वरना हम बता देंगे. तो अगेन मैं तो गया था अपने टीममेट के भरोसे. भाई उसको थोड़ा सा तो आता है. He was good in making projects using Android. Again, like good as in like he knew क्या होती है SDK वगैरह, उसको थोड़ा बहुत पता था. मैंने कहा भाई ठीक है वो कह रहा है तो चलते हैं, पार्टिसिपेट कर लेते हैं. तो आई डिड पार्टिसिपेट. उस प्रोजेक्ट, उस पूरे इवेंट में हमसे कुछ नहीं हुआ. हमने क्या किया, हमें कुछ नहीं आता था, बस उसी को आता था एक, बाकी और लोग टीम सब किसी को कुछ नहीं आता था. बट वी डिड वन थिंग, हमने खोला यूट्यूब. हमने सोचा कि ठीक है हमारा ये ऐप है, हम ऐसे बनाएंगे कि हम एक लॉग इन, लाइक अगेन हमें कुछ नहीं आता था. हमने कहा कि हाँ यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है, हम ऐसा करेंगे यही छाप देंगे और उसको रिप्रेजेंट कर देंगे किसी अच्छे फॉर्म में. एंड मे बी शायद से उन्हें पता चले जो इन्विजिलेटर्स हैं और वो मान लेंगे कि हमने कुछ बनाया है यार. तो हाउ वी स्टार्ट ऑफ, हम चले गए इवेंट के अंदर एंड वी डिडंट न्यू एनीथिंग कि क्या होगा क्या नहीं. हमने कहा कि हाँ ये वीडियो है यूट्यूब की, इसी ने बनाया प्रोजेक्ट, ये छाप देंगे और ये बना देंगे. वी डिड एग्जैक्ट सेम स्टफ. अगेन we didn't win anything as such because for sure it was duplicate stuff, but we learned. And what we learned was the actual reason that why we won Hack 36. Because पता है इस फील्ड में again for the first year especially तुम्हें किसी चीज में परफेक्शन नहीं पाना है. इट्स नॉट लाइक ओके भैया मुझे तो पता है कि मुझे ML करनी है, नहीं. फर्स्ट ईयर इज फॉर यू टू एक्सप्लोर. पहले देख लो. बिकॉज अगेन एज आई टोल्ड, आई स्टार्टेड ऑफ बैक व्हेन आई स्टार्टेड ऑफ
विद एंड्रॉइड प्रोजेक्ट्स, एंड दैट टू बिकॉज मेरे दोस्त के पास ऐसा था, मतलब उसको आता था, तो मैंने कहा ठीक है भाई, एक बंदा रिलायबल है, इसके चक्कर में कर लेंगे। द इशू वाज कि बाकी और टीममेट सब कोई उसी पर वो था रिलायबल, बट लेटर ऑन वी रियलाइज्ड कि हाँ, वी कैन लर्न समथिंग अगेन फ्रॉम हिम और मे फ्रॉम समवन एल्स। तो हम लेट्स से हमारे आसपास की बैचमेट्स जो थे, हम उनसे आके पूछ रहे हैं कि भाई क्या बना रहे हो, कैसे बना रहे हो, और दैट्स सब किसी को आइडिया नहीं था, सब बस छाप रहे थे। कोई सभी लाइक किसी को बनाना है वेब डी का प्रोजेक्ट तो छाप रहा है यूट्यूब से, उस समय पढ़ रहे हैं, लास्ट के हफ्ते में सब पढ़ रहे हैं, सब बना रहे हैं, दैट इज व्हाट इज द थिंग, एक्सपीरियंस व्हिच वी कॉल इट। उससे क्या हुआ, वी लर्न एंड्रॉइड अगेन इन फर्स्ट ईयर। अगेन हमने सिर्फ छापा था, हमें कोई आइडिया नहीं था कि बैकएंड में चीजें कैसे काम करती हैं। हमसे पूछ ले कि ऐसा क्या होता है, अंदर सिक्योरिटी कैसे होती है, भाई हमने ऑथेंटिकेशन लगा दी गूगल का, दैट्स इट, दैट्स व्हाट वी न्यू, बंदे ने सिखाया, हमने लगा दिया। बट दैट एक्चुअली एड्स अप, सी इट इज द एग्जैक्ट सेम स्टफ कि अगर मैं बोलूं कि अगर सपोज तुम कोई चीज पहली बार पढ़ते हो, तुम्हें नहीं आती हो समझ में, बट जब तुम उसको फिर से पढ़ोगे ना, तो इट एक्चुअली गिव यू, भाई हाँ यार ये पढ़ा होता है, हाँ जल्दी, नेक्स्ट टाइम व्हेन यू स्टडी एनीथिंग इट कम्स इन वेरी इजीली, वेरी इजीली। तो दैट इज व्हाट वी डिड आल्सो, कि हम जब नेक्स्ट टाइम दिया, हमने अगेन एंड्रॉइड बनाया, बिकॉज हमारी टीम वही रही, एंड दैट वाज द बेस्ट पार्ट, वी मेड ग्रुप्स। मेकिंग ग्रुप्स इन द वेरी बिगिनिंग इज वेरी बेनिफिशियल। तो हमें पता था कि भाई ये बंदा सही है, ये बंदा करता है, ये बंदा करता है, तो इससे लाइक रिकॉग्निशन मिला, एक तो अमंगस्ट सीनियर्स, एंड अभी भी लाइक वो फायदा करता है मुझे। अगर सपोज मुझे लेट्स से कहीं मुझे अप्लाई करना है, मुझे रेफरल चाहिए, तो मैं सीनियर्स को वो भेजता हूँ रेज्यूमे, एंड वो जानते हैं कि मैंने इवेंट पार्टिसिपेट किया था, मैंने उनसे इंटरेक्ट किया था इवेंट में, तो वो जानते हैं। लोग बोलते हैं कि हाँ यार एल्यूमिनाई है, अपने भेज दो यार, हर एक एल्यूमिनाई तुम्हें जानता नहीं होगा, तो वो तुम पे इतना भाव नहीं डालेगा। बट अगर वो तुम्हें एक्चुअली जानते होंगे, तुमने सपोज पार्टिसिपेट किया है अभी, एंड वो तुम्हें जानते हैं, तो ये हमें फायदा करता है कि हाँ ठीक है, लाइक विवेक राठी है, या फिर और भी लाइक अपने शुभम थे, लाइक बहुत सारे थे सीनियर्स, वो सब हमें जानते थे, बिकॉज हमने पार्टिसिपेट किया है, हम सब पूरे टाइम हैकाथॉन में रहे हैं, हमने उनसे सीखा है, तो उन्हें पता है कि हम काम कैसे करते हैं, हम मेहनती हैं, हम सीख लेंगे, दैट व्हाट दे नो, तो दे आर वेरी गुड, तो लाइक ठीक है, हम तुम्हें रेफर कर देंगे, नेक्स्ट मतलब तुम लेके आओ बस। तो दैट वाज दी, मुझे पता था, मुझे आई डिडंट न्यू एनीथिंग कि मुझे इसका फायदा होगा, बट इट डिड, तो दैट वाज द बेस्ट पार्ट। बट इन थर्ड ईयर में पहली बार अगेन, ऑल्दो वी हैड अपॉर्चुनिटीज कि हम बाकी और इवेंट पार्टिसिपेट करें, तो हमने सेकेंड ईयर में और थर्ड ईयर में लाइक वी ट्राइड, ओके यार एमएल का कुछ करते हैं। अगेन दैट वाज आल्सो आइडिया ऑफ माय रूममेट इटसेल्फ, भाई कुछ करते हैं एमएल का, क्या करना है, हैकाथॉन पार्टिसिपेट करेंगे। तो हमारे उसमें लाइक लॉजिकल होता था, लाइक लॉजिकल रिदम, तो उसमें प्रॉब्लम स्टेटमेंट आई, हमने कहा था यार हम पढ़ तो रहे हैं, लाइक हम पढ़ नहीं रहे थे, हमने कहा कि यार कुछ पढ़ लेते हैं, साथ साथ देख भी लेंगे क्या होता है, एंड कुछ नहीं आया तो है ही सीनियर्स बताने को, बाकी अगर और टाइम पूछेंगे तो बताएंगे नहीं, बिकॉज हर किसी टाइम तो ना होता है, इतना बताएगा। तो हमने कहा ठीक है, सही मौका है, चलो। एंड बेस्ट पार्ट वाज कि थर्ड ईयर में होती है इंटर्नशिप। अब या तो तुम सेकंड ईयर में इंटर्नशिप अपना पा लो, नहीं पा सकते, तुम्हारा रेज्यूमे खाली रहेगा। तो अब रेज्यूमे में क्या ऐड करेंगे, बेस्ट है, अपना कॉलेज का नाम भी है, तो क्या करेंगे, ठीक है भाई हमने इस हैकाथॉन पार्टिसिपेट किया था, या फिर इस कॉम्पिटिशन पार्टिसिपेट किया था, हमने लिखा लॉजिकल रिदम, हमारी रैंक आई थी 4, हमने कह दिया फाइनलिस्ट। अब फाइनलिस्ट में होते हैं 20 लोग, हमने लिख दिया फाइनलिस्ट, रेज्यूमे अच्छा लग रहा है देखने में, फाइनलिस्ट इन लॉजिकल रिदम भैया, और मशीन लर्निंग इवेंट डाल दिया हमने। तो अब लोगों को लग रहा है जो देख रहे हैं रेज्यूमे, भाई क्या बात है, तो फाइनलिस्ट है इवेंट में, ऐसे में डाल दिया ड्रॉयर रश में, भाई साहब फाइनलिस्ट, हमारी रैंक ही नहीं आई, हमें कुछ नहीं मिला, बट हमने डाल दिया फाइनलिस्ट, और हम डाल दिया वो प्रोजेक्ट में रेज्यूमे के अंदर। तो बनाया प्रोजेक्ट लोगों ने मिलके 4, बट डाला हर बंदे ने अपने अपने उसमें, और हर बंदे का अचीवमेंट था कि वो थे फाइनलिस्ट। तो दैट वाज दी, मुझे पता नहीं था कि बाद में हेल्प करेगा, बट इट हेल्प्ड अ लॉट। तो मेरे पूरे 3 साल तक अगेन लाइक अप टिल माय 4th ईयर आई हैड एडेड कि भैया ये देखो, अभी भी इफ यू गो एंड चेक माय रिज्यूमे इटसेल्फ, वहां पे लिखा है लाइक लॉजिकलिज्म में आई वाज फाइनलिस्ट, बिकॉज़ कुछ नहीं डालने को रिज्यूमे में। तो दीस इवेंट्स, बिकॉज़ हमारे कॉलेज का नाम है बेस्ट थिंग इज, तो हमें उसका फायदा उठाना चाहिए कि हमारे कॉलेज के इवेंट फ्लैगशिप इवेंट कहलाए जाते हैं बाकी दुनिया में। तो वी माइट से यार हमारा कॉलेज है, ठीक है, हम आ गए यहाँ पे, बट वी डोंट नो द एक्चुअल वैल्यू ऑफ इट। एंड वैल्यू पता चलती है जब तुम बाद में व्हेन योर 4 years are finished, या फिर इवन अगर ठीक है तुम्हारे 3rd ईयर में ना, यू विल गेट द एग्जैक्ट सेम रियलिटी कि भाई दुनिया में क्या है, तुम्हें इंटर्नशिप मिलेगी ही नहीं। एंड तुम सोचो यार क्या कर लेते हम पहले ऐसा कि बस एक चीज कर सकते हो, तुम अपना काश तुम रेज्यूमे सुधार देते, तो यू वुड हैव रीच्ड टू अ पॉइंट कि ठीक है योर रेज्यूमे वुड बी फिल ऑफ समथिंग। ऐसा नहीं है कि आर्यन बट बाकी लोग भी कर लेंगे, यही दिक्कत है। आधे लोग सोचते हैं हमसे हो ही नहीं पाएगा, तो लोग करते ही नहीं है, एंड लोग वहीं पर अटक जाते हैं कि यार हमसे तो होगा ही नहीं,
अभी तो फर्स्ट ईयर में ही क्या ही सीखेंगे, क्या ही बनाएंगे, तो छोड़ देते हैं। ग्रेट, छोड़ दो। बाद में थर्ड ईयर में खाली रेज्यूमे लेके देखना कि रेफर कर सकते हो क्या। लोग बोलेंगे कि इसमें ऐसा है कि जो मैं रेफर करते हैं, एंड फिर रेफर मिलेगा ही नहीं। तो अगेन इससे आइडेंटिटी बिल्ड होती है, क्रेडिबिलिटी बिल्ड होती है, एंड तुम्हारे रेज्यूमे भर जाता है। दैट्स द बेस्ट पार्ट। एंड अगेन इन द वेरी एंड वी इन Hack36 बिकॉज ऑफ द सेकंड एंड थर्ड ईयर जो हमने बनाया था मशीन लर्निंग पे, वी हैड एन आइडिया कि मशीन लर्निंग होती क्या है। अगेन हम कोई भी फ्रॉम फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर हम कोई भी हैकाथॉन कुछ नहीं जीते, नॉट इवन इन टॉप 3, वी आर नॉट इवन इन टॉप 3, बट वी गॉट एक्सपोजर कि भाई अच्छा ठीक है वेब भी हमें आ गई, हमें फर्स्ट ईयर वो गई वेब भी बिकॉज ऑफ हैकाथॉन। अब हमें क्या कहते हैं, अगेन लाइक मैंने ऐसा आई मीन ऑल द कॉम्पिटिशंस व्हिच वी हैव। अब सेकंड ईयर थर्ड ईयर में हमने एंड्रॉइड पढ़ लिया और थोड़ी सी एमएल डाल दी उसके अंदर। अगेन एमएल हमने अलग से बनाया, वही लॉजिकल रिग्रेशन की वजह से हमने थोड़ी एमएल पढ़ ली। फोर्थ ईयर में आके हमें पता चला भाई साहब हमें आता है ये सब। तो अब पता है जब कोई टेक स्टैक आता होता है ना, तो बेस्ट पार्ट इज कि तुम सोच सकते हो। अगर मुझे बोल दो कि भाई तुम्हें बनाना है एक लॉगिन पेज, पर अगर सपोज तुम्हें नेक्स्ट चीज पता ही नहीं, या फिर तुम्हें कभी यही पता ही नहीं कि सर्वर साइड रेंटिंग होती क्या है, तो तुम सोचोगे यार अच्छा ठीक है मैं बनाऊंगा एक HTML CSS, वो आएगा यहाँ पे बना देगा प्रोजेक्ट। अब तुम्हें अगर इंटरव्यू में पूछ लूं गलती से भी कि अच्छा ठीक है आओ बताओ कि अगर तुम्हें वेबसाइट फास्ट करनी है तो कैसे करोगे। अब अगर तुमने कभी एक्सपोजर लिया ही नहीं किसी ऐसे टेक स्टैक का जो किसी चीज से काम आ सकता है, तो तुम्हें क्या पता होगा कैसे होगा वो। एंड ये काम तुम्हें अपना पता नहीं चलेगा, या तो तुम एक्सपोजर बढ़ाओ या तुम काम करो रियल लाइफ लोगों के साथ बैठ के, या फिर तुम हैकाथॉन पार्ट लो, देखो भाई और लोग क्या कर रहे हैं, अच्छा उसने ये बनाया, अरे कैसे बनाया, ऐसा क्या अलग है उसने जो बनाया। ऐसा नहीं कि तुमने कुछ अच्छा बनाया उसको अच्छा बनाया, ठीक है तुमने बनाया मीडियोकर, उसने कुछ छापा मीडियोकर, बट तुम लोग कुछ ना कुछ ऐड करोगे यार, कुछ ऐड कर दो ताकि अलग लगे। ये या तुम नाम अलग करोगे, कुछ तुम अलग करोगे फॉर श्योर। अगेन अलग कुछ भी हो सकता है, एक स्मॉल फीचर इज आल्सो डिफरेंट थिंग, बट दैट विल शो यू कि हाँ यार अलग किया, अच्छा इसने अलग सोचा कैसे होगा, अच्छा इसने अलग सोचा कैसे होगा। तो दैट इज अ थिंग। उस टाइम जब कोविड हो रहा था उस टाइम देयर वाज नथिंग एज की ठीक है लोगों ने AI ML को इतना अच्छा बना लिया, तो वी न्यू कि हाँ यार हमने OpenCV पे काम किया है, हमने थोड़ा मशीन लर्निंग पे काम किया है, हमने थोड़ा वेब भी किया है, तो क्या हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। द बेस्ट पार्ट वाज कि हमें एक्सपोजर था इस चीजों का। तो दीज इवेंट्स ना आर मोर ऑफ फॉर एक्सपोजर कि हाँ भैया मतलब मुझे ये चीज मिल गई, ये चीज मिल गई, ये चीज मिल गई, नाउ आई एम गुड विद इट। ऐसा नहीं है कि यार मतलब क्या फायदा, मुझसे कुछ बनना तो है नहीं भाई, छापो आराम से छापो, मना किसने किया, बट तुम्हें आइडिया मिलेगा कि अच्छा हाँ ऐसा होता है, ठीक है नाउ वी आर वन स्टेप अहेड। ऐसा नहीं है कि यार बिल्कुल तो खत्म ही है सब कुछ, इसका पता है बाद में बेनिफिट मिलेंगे बहुत सारे। एज आई टोल्ड कि बेस्ट पार्ट इज रेज्यूमे अपना बढ़िया बन जाएगा, रिकॉग्निशन मिलेगा अमंग सीनियर्स, या तो तुम खुद बैठ कुछ उखाड़ लो घर पे, या फिर तुम ऐसा कर लो कि क्या ठीक है मैं किसी हैकाथॉन पार्ट में ले रहा हूँ, मुझे हर चीज आती है, मैं आराम से टीसॉक फोड़ लूंगा, हर चीज फोड़ लूंगा अपने आप ही में। ठीक है फोड़ लो तो दिखा देना लाके, अगर तुम दिखा सको तो अच्छी बात है, बट तुम्हें इतना अच्छा एटमॉस्फेयर मिला है, लोगों को नहीं मिलता। द बेस्ट पार्ट इज लोगों को नहीं मिलता, जब तुम्हें मिला है तो आई वाज लाइक कि ठीक है यार करते हैं इस चीज को। तो हमने कहा कि ठीक है आगे दैट वाज कि हम लाइक माइंडेड लोगों के साथ हुए कनेक्ट। मेरा रूममेट था प्रॉपर कोडर लाइक कंपेटिटिव कोडर, बट हमें था हैकाथॉन में पार्ट लिया, हमें तो बनाना प्रोजेक्ट्स, तो हमने कहा यार ठीक है वो बंदा नहीं मानता, लेकिन उसको मन नहीं है उसका, मैंने कहा ठीक है वो बंदा कर रहा है उससे बनाते हैं बात, करते हैं बात क्या कर रहा है आजकल, ठीक है भाई, बिकॉज हर किसी को टीम बनानी होती है, बिकॉज इवन इफ यू कंट्रीब्यूट थोड़ा सा, यू कंट्रीब्यूट समथिंग। तो अकॉर्डिंग टू हिम, इवन इफ आई कंट्रीब्यूट बाय जस्ट सम लॉगिन फीचर इन हिज एंड्रॉइड ऐप, स्टिल इट्स अ वर्क फ्रॉम हिम, लाइक अ वर्क फॉर हिम व्हिच आई कैन डू। तो आई वाज लाइक कि ठीक है भाई हम कंट्रीब्यूट करते हैं। तो द बेस्ट पार्ट वाज कि अब बहुत सारी चीजें हैं जो किसी को पता ही नहीं होती हैं कि ऐसा हो भी सकता है, वो हमें पता चल गई जस्ट बिकॉज ऑफ कि हम लोग बस उस एक हफ्ते 2 हफ्ते के लिए काम कर रहे थे। तो दैट वाज द बेस्ट पार्ट कि यू डोंट हैव टू लाइक, अगर हम अकेले बैठ के बनाता वो प्रोजेक्ट जो कि फेल होना था बिकॉज वो ढंग का प्रोजेक्ट था नहीं, इट वाज जस्ट अ कॉपी पेस्ट क्लोन, अगर वो बनाता अकेले बैठ के मैं तो इट वुड हैव टेकन 2-3 मंथ्स मेरे पूरे उसके। तो जो काम 4 लोगों मिलके हो सकता है, एंड जो काम कैन आल्सो गिव यू नॉलेज, बिकॉज इट्स मोर ऑफ कि तुम्हें टेक स्टैक से फैमिलियरिटी मिल जाएगी, ऐसा कुछ होता है। तो दैट विल ऐड ऑन अ लॉट। बाकी दैट वाज ऑन द बेसिस ऑफ लाइक ये जो अपने सिर्फ हैकाथॉन जैसे एफजेम हो गया तुम लोगों का, एंड बाकी तुम्हारे अविष्कामी इवेंट्स होंगे। अगेन आई टोल्ड यू हम किसी भी इवेंट में कुछ नहीं जीते, वी आर नॉट इवन टॉप 3,
हमें कोई कॉन्सोलेशन प्राइज के नाम पे कुछ नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, हमने कुछ ढंग का बनाया नहीं था, बट हमें एक्सपोजर मिल गया। तो लास्ट की बात आती है, हमें एक्सपोजर था हर चीज का, तो हमने बस हमारा आइडिया, अगेन हमें आइडिया भी कैसा मिला कि हमने पार्ट लिया है तो हमें पता चल गया, हाँ भाई ये ऐसा बनाया है इस बंदे ने, अरे यार पता तुझे हमने जब पार्टिसिपेट किया था उस टाइम पे तो वो जो थे सीनियर उन्होंने ऐसा बनाया था। अगेन आविष्कार में फॉर श्योर लाइक यू आर द जूनियर, तो अब तुम इतना कुछ खास बना नहीं पाओगे जो जितना तुम्हारे वो लाइक फोर्थ ईयर फिर थर्ड ईयर बना लेंगे। तो तुमने देखा भाई उन्होंने ऐसा बनाया, क्या आइडिया था उनका, बिकॉज अगेन द हैकाथॉन्स व्हिच आर ऑन द इंटायर नेशनल लेवल दे आर मोर ऑफ कि आइडिया तुम्हारा कैसा है, बिकॉज इम्प्लीमेंट तो हर कोई कर लेगा, आइडिया कैसा है। तो वी चोज एन आइडिया, हमें आइडिया के बारे में पता चला एट द मोमेंट जब हम देख रहे थे क्या है ये सब बनाते हैं। आइडिया आता है जब हमने थोड़े पीसेस उठाया हर हैकाथॉन से कि भाई इसने ये बनाया था, हम मिक्स करते हैं इसको, बिकॉज सी एनीथिंग व्हिच इज मिक्सचर ऑफ एक्जिस्टिंग थिंग इज अ न्यू थिंग। ऐसी हर चीज में होता है लाइफ में, हर चीज में। इवन इफ यू मेक आंसर, अगर सपोज तुम्हारा कोई एग्जाम है, मैं कोई अगेन कॉलेज का एग्जाम है, तुम्हें कोई आंसर बनाना है, तुम्हें नहीं आ रहा, क्वेश्चन उठाओ दो तीन उसके जैसे होते हैं, आंसर छापो, आंसर वहां बन जाएगा। लोग पूछते हैं हमारे मार्क्स ऐसे आते हैं, भाई ऐसे आते हैं। जो चीज नहीं आती है, जो आती है सो थोड़ा उठाओ, बनाओ, बन जाता है। तो दैट वाज द बेस्ट थिंग कि हमने आइडिया उठाए, थोड़े क्या हो सकता है, बट आइडिया से कुछ नहीं होता। अगर मैं बोल दूं कि यार मैं बनाऊंगा एक ऐसा वेबसाइट जो इंसान का दिमाग पढ़ लेगा, वो चीज फीजिबल नहीं है ना। अब मुझे पता है कि वो फीजिबल नहीं है, बिकॉज मुझे पता है कि क्या क्या फीजिबल है। अब वो कैसे पता है, बिकॉज आई हैव वर्कड ऑन दोस टेक स्टैक्स, एंड वो कैसे वर्क किया, बिकॉज एक्सपोजर मिला, बिकॉज पार्टिसिपेट किया, वरना तो मैं भी नहीं करता, मैं भी बेटर रहता। बट अगेन आई डिड नॉट डू अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच माय फ्रेंड्स डिड, तो दे गेट मोर एक्सपोजर टू स्टफ, बिकॉज ये सिर्फ अपने हैकाथॉन हो गए। बट पता है जब तुम लिखते हो कि लाइक हैक इन द नॉर्थ, या फिर बहुत बड़े बड़े लाइक हैकाथॉन्स होते हैं, नेशनल लेवल पे होते हैं, गवर्नमेंट लाइक स्पॉन्सर्ड हैकाथॉन्स होते हैं, उसमें हमें पार्टिसिपेट करने को नहीं मिला, बिकॉज हर कॉलेज से कुछ टीम्स आती हैं जो बेस्ट टीम्स होती हैं, बट बेस्ट टीम्स में तुम्हारा नाम आना चाहिए, हाँ यार वो बंदा अच्छा है, उसको ले लेते हैं। तो ये होना चाहिए तुम्हारे साथ कि हाँ तुम पार्टिसिपेट कर रहे हो बट अपना बेस्ट दो। ऐसा नहीं कि आप मीटिंग संभाल लेगी, मैं क्यों करूँ, ये तुम सोचोगे, बट इसके बहुत बेनिफिट्स आएंगे फ्यूचर में, जो बहुत बेनिफिट करेंगे, जो कि मैंने नहीं किया। मैंने कहा कि मैंने फर्स्ट ईयर ऐसे किया, ठीक है भाई मेरा ये काम है ना, मैं कर लेता हूँ अपना, मुझे बताया दूसरे बंदे ने, मैंने वो काम किया, एटलीस्ट लाइक इट इज फॉर हिज सेक कि अच्छा ठीक है मुझे कुछ आ गया, मतलब आई होप लाइक I pray him like right now कि because उस बंदे की वजह से मुझे कुछ आ गया, तो मुझे आता भी नहीं। अगर वो ना बोलता कि पार्टिसिपेट कर ले तो मैं करता भी नहीं, वो नहीं करता तो मुझे आता ही नहीं, मेरा रिज्यूम खाली पड़ा रहता, जॉब मिलती ही नहीं, कुछ नहीं होता मेरे साथ। तो एवरीथिंग हैज अ रिपल इफेक्ट। तुम कुछ आज करोगे, वो 2 साल बाद तो कहेगा हाँ यार ये बंदा बढ़िया है, इसने कुछ उखाड़ा लाइफ में। तो वो उखाड़ने के लिए ही these hackathons are important. And going on back to सिर्फ hackathons ही नहीं, मेन चीज आती है कोडिंग की, बिकॉज कंपनीज, बिकॉज ये तुम्हारा कंपटीशन है, इट्स मोर ऑफ मिक्सचर। तो सिर्फ कोडिंग ही नहीं, सही सिर्फ हैकाथॉन्स ही, लाइक जस्ट दीज डेवलपमेंट कॉम्पिटिशंस ही नहीं, कोडिंग भी मायने रखती है। अगेन वी हैड फ्रॉम आवर बैच अबे, तो ही वाज नॉट मच इनटू कोडिंग, बट स्टिल थोड़ी बहुत कोडिंग तो आनी चाहिए। एंड अगेन द पॉइंट कम्स ऑन टू एक्सपोजर, कि एक्सपोजर मिलना चाहिए कि सॉल्व कैसे करते हैं, अप्रोच कैसे करते हैं, देखते कैसे हैं, कैसे नहीं देखते। वो भी हमें अगेन फ्रॉम आवर सीनियर्स एंड फ्रॉम दीस कॉन्टेस्ट व्हिच वी यूज्ड टू गिव। ठीक है भाई कॉन्टेस्ट हो रहा है, पता है, बढ़िया है, एकदम एक्सपोजर मिलेगा। अगेन कुछ कर पाए ना कर पाए ठीक है, बट एटलीस्ट वी यूज्ड टू प्रैक्टिस फ्रॉम आवरसेल्व्स आल्सो कि हम कर रहे हैं नहीं कर रहे, बट हम देते थे ये, बिकॉज हमें पता है कि भाई जो ओए हुआ ना कंपनी का, बिकॉज अब थर्ड ईयर कंपनी आएंगी ना, तो तुम्हें पता चलेगा कि कंपटीशन कितना है। अभी कंपटीशन दिख नहीं रहा, बट उस समय दिखेगा, एकदम से दिखेगा, और फिर आएगी घबराहट, यार न्यूज हेडिंग्स आ रही हैं, जॉब नहीं लग रही है, मैंने ये किया, जॉब नहीं लग रही है। क्यों नहीं लग रही भाई, क्योंकि अभी नहीं किया ना। अगेन ऐसा नहीं कह रहा भाई तुम मतलब फर्स्ट ईयर पूरा वेस्ट कर दो, नहीं भाई 2 हफ्ते 3 हफ्ते बस, बाकी करना क्या है, बस तुम्हें एक्टिवली रखना ध्यान किया भैया ये कुछ चल रहा है, कर लेते हैं, देख लेते हैं, ठीक है, हुआ नहीं हुआ, बट कुछ सीख जाएंगे इससे, कुछ ऐड हो जाएगा रिज्यूमे में अपने, तो बेनिफिट अपन को ही है। बिकॉज इन आवर कॉलेज सेकेंड ईयर में इंटर्नशिप नहीं लगती है, या फिर लोग की लगती है तो अलग से लगाते हैं, तो किसी को पता नहीं होता।
यही दिक्कत होती है अगर आजकल जो जनरेशन है या फिर आजकल बच्चे हैं, दे हैव डन कि अब वो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर से ही इंटर्नशिप कर रहे हैं. तो द मोमेंट यू विल कम टू थर्ड ईयर, एंड अगेन आई एम नॉट श्योर कि इस समय यू स्टिल हैव द 6 month इंटर्नशिप क्राइटेरिया और नॉट, बट स्टिल जो बाकी कॉलेज के बच्चे होंगे ना, दे वुड हैव गॉट मच मोर एक्सपोजर एज इन टर्म्स ऑफ कि दे वुड हैव डन अ सेकंड ईयर इंटर्नशिप बाय देमसेल्व्स. तो जो कि हम नहीं कर पाएंगे, तो हमें करने के लिए बेस्ट है. हमारे कॉलेज ही कुछ कर रहा है वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड, तो व्हाई नॉट. एंड इसकी वैल्यू भी है. तो एवरीवन लाइक नेम्स एनआईटी इलाहाबाद, लोग मानते हैं यार, मानने तो सही है यार, अपने को तो फायदा उठाना उस चीज का. तो these contests and these hackathons is just a 3 weeks or 2 weeks task and maybe a 1-2 weeks pre-effort. तुम्हारे 6 महीने में ना, तो 1 महीना you will be ahead of the entire year in other colleges. That's how valuable this is. And the best part is, तुम्हें उठाना है फायदा किसका? अपने कॉलेज के रिसोर्सेज, अपने सीनियर का फ्री टाइम का. तुम्हारे सीनियर इस समय फ्री होंगे, बेस्ट है. तुम जितना चूज सकते हो उनसे नॉलेज या फिर कुछ भी एक्सपीरियंस या फिर अपना रिकॉग्निशन. अगर सपोज तुम ऐसी बात है कि तुम मानते हो भाई ये बंदा है कुछ बड़ा करेगा आगे लाइफ में, लगता है देखने से भाई कुछ कर रहा है, अब तुम्हें उनकी नजर में आना है ना, तो तुम्हें उखाड़ना पड़ेगा, वरना ठीक है फिर तुम भी बाकी उनमें आ जाओगे. तो यही है कि फ्रॉम इंडिविजुअल एंड इट इज मच बेनिफिशियल कि तुम भी आगे थोड़ा कुछ करो. एंड बेस्ट ये है कि अगेन अपने ऊपर है कि हम कितना ट्राई कर रहे हैं, बाकी लक करता है, डिपेंड. हो सकता है कि यार उस समय कुछ हो जाए, हो सकता है कुछ दिक्कत आ जाए, बट स्टिल अभी फर्स्ट ईयर है तो अपने पास मिस्टेक करने की बहुत टाइम है, तो वो कर सकते हैं.